अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर कोमल अजमत और आप देख रहे हैं मेरा चैनल द केयर चैनल। आज मैं आपके साथ एक रेसिपी के साथ आई हूं, वो है कहवा यानी कि ग्रीन टी, हर्बल टी फॉर फ्लू एंड कफ। ये आपका जो विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है, यहाँ से लेकर विंटर एंड होने तक इसकी आपको बहुत ज़रूरत होने वाली है। तो यहाँ पर देखें कि सबसे पहले मैंने ले लिया है 1 कप पानी। ठीक है, इसे मैंने थोड़ा सा बॉयल होने देना है। एंड देन सबसे पहली चीज़ जो इसमें मैं ऐड करूँगी वो है लहसुन और अदरक का पेस्ट। ठीक है, आप इसे साबुत भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा एक लहसुन और थोड़ा सा अदरक मैंने वैसे पेस्ट बना के रखा हुआ है। अब इसके फ़ायदा क्या है? लहसुन जो है वो क्या करता है, ये आपका ब्लड थिनर भी है, आपके हाई ब्लड प्रेशर को लो भी करेगा, इसके अलावा एंटीबैक्टीरियल एंटी वायरल भी है। ठीक है, तो आपकी ये इन्फेक्शन जो है उनको ये कवर करेगा। नेक्स्ट इसमें जो अदरक है वो क्या करेगा कि आपकी जो सोजिश हो जाती है ना बॉडी में इन्फेक्शन की वजह से, ठीक है, उस सोजिश को ये ख़त्म करेगा, उस इन्फेक्शन को ख़त्म करेगा। जैसे कि आपका गला ख़राब हो जाता है तो आपकी गला जो है वो ख़राब होने की वजह से सूज जाता है, बैठ जाता है। ठीक है, आपको गले में पेन होती है, या फिर फीमेल्स को क्या होता है कि ड्यूरिंग मेंसेस उनको पेट में बहुत क्रैम्प्स पड़े होते हैं और उनको बहुत ज़्यादा सूजन भी हो जाती है। तो उसके लिए भी ये अदरक जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है कहवे के अंदर। अब हम इसमें ऐड करते हैं, बिल्कुल ज़रा सा डालेंगे हम, इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इतना काफ़ी हो जाएगा क्योंकि मेरे पास तो ये पेस्ट में है पुदीना। अच्छा, अब देखिए पुदीना के क्या फ़ायदे हैं। पुदीना तो आपको पता है कि ये आपको हेल्प करेगा, आपकी डाइजेशन एड करेगा, आपका वेट लूज करवाएगा और गैस, ब्लॉटिंग, फैचुलेंस वगैरह जितनी ये प्रॉब्लम्स हैं उन सब से आपको ये बचाएगा। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से सौंफ। ठीक है, फेनल सीड्स। अब इन सौंफ ने क्या करना है, ये भी आपको डाइजेशन में हेल्प करता है। ब्लॉटिंग वगैरह जो आपके पेट में हो रही होती है, या फिर आपके मैदे में, पेट में जो क्रैम्प्स पड़ रहे होते हैं, ठीक है, उसके अलावा आपका पूरा जीआईटी का जो सिस्टम है ना उसको ये रिलैक्स करेगा। हल्दी जो है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी है, ज़्यादा नहीं डालनी, छोटा सा पिंच लेना है बस। ये हल्दी जो है वो एंटी इन्फ्लेमेटरी है। ठीक है, ये भी इन्फेक्शंस, इन्फ्लेमेशन, सोजिश वगैरह और जितनी भी बीमारियां हैं जैसे कि फ्लू लगा हुआ है, और उसके अलावा आपको अगर सर्दियों में जॉइंट और मसल पेन बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, तो उसके लिए भी जो है हल्दी का कहवा जो है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। ठीक, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी शुगर। जो लोग शुगर फ्री पीते हैं वो इसमें बेशक शुगर मत ऐड करें। अब लास्ट में मैं इसमें डालूंगी ग्रीन टी। आप टी बैग भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये बड़े छोटे बूढ़े जवान सब ये कहवा पी सकते हैं। ठीक है, ये आपको कफ से बचाएगा, आपका गला खराब होगा, अगर आवाज़ बैठी हुई है, गला खराब है, दर्द कर रहा है, या आपको फ्लू है, उससे भी बचाएगा। उसके अलावा इसके अदर बेनिफिट्स यही हैं कि आपको सर्दियों में या मौसम की अब जो तब्दीली है उसकी वजह से जो आपको हड्डियों का, जॉइंट्स का, मसल का पेन है उसके लिए भी ये बहुत इफ़ेक्टिव है। और उसके अलावा ये आपको जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हो जाती हैं आपको, ठीक है, यूरिन वगैरह की जो प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से जो पेट में दर्द होता है, या आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है यानी आपको डाइजेशन वगैरह का जो प्रॉब्लम होता है, कॉन्स्टिपेशन, ये वो, उसको भी बल्कि आपको फ़ायदा देगा। दोस्तों तो ये है हमारा ग्रीन टी, हर्बल टी फॉर एट द लास्ट। फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, like my videos and share with your family and friend. Thank you.